मतलब भैया आपका वीडियो जब देखल गल ना सोशल मीडिया पे तो हमारे लोगन को पूरा लगल आराम है। अच्छा। हाँ, बहुत बुजुर्ग के तू इलाज कैला करे नाते हम देखनी है, फिर ओकरे बाद तब नहीं है। अच्छा अच्छा। हमारे भैया बाहर से भी कहना है कि राजकमल भैया के दिखावा, अच्छा इलाज तो चला था और वैसे हमें बहुत बढ़िया इलाज मिला था, बहुत बढ़िया आराम हमें। अच्छा अच्छा। हाँ, चलो बहुत बहुत धन्यवाद। 50 जगह हम दवाई करी लेकिन हमारा रिजल्ट सही ना मिलल कहीं। हम लोगों ने बहुत हल्की फुल्की दवा चली नहीं तो हो ना चला है। चला ठीक ना? ठीक भैया। चाची लोग